आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सैमसंग के इस बी स्पोक एआई डबल डोर रेफ्रिजरेटर के बारे में। इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको 330 लीटर का स्टोरेज कैपेसिटी मिलता है। 2 स्टार की एनर्जी एफिशिएंसी रेटिंग के साथ ये रेफ्रिजरेटर आता है। तो एक डिसेंट स्टोरेज वॉल्यूम आपको इसके फ्रीजर सेक्शन के अंदर मिल जाता है। तो फ्रीज सेक्शन के अंदर भी आपको काफी अच्छा स्टोरेज वॉल्यूम आपको इस रेफ्रिजरेटर के अंदर मिल जाता है। ट्विन कूलिंग प्लस का फीचर आपको इस रेफ्रिजरेटर के अंदर मिलेगा। एंड इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको एआई एनर्जी मोड भी देखने को मिलेगा। 5-in-1 कन्वर्टेबल मोड्स देखने को मिलेंगे। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इन मोड्स का यूज कर सकते हैं।